सेटिंग हो रहा है ना टाइट हो रहा है साला, कोई काम ही नहीं हो रहा इससे, दूसरा काम ही नहीं कर सक रहे सही से। ये तो खैर लग गया, कोई बात नहीं है, वीडियो करके दिखाया क्या। ओ वहाँ रख दी ना साला, बहुत भुकावल गाड़ी क्या या बोला ना है आपके पास? ना, रहता तो हम आपसे मांगते हैं। हम लिया मोबाइल बाटो। हाँ लगा करना चाहता हूँ, इसी वाला काम कर दिया। हुआ लीजिए लीजिए अकबर भाई, बन गया। या वहीं बना रहे थे इससे लेके, किससे? मिंटू से। फंसाते हैं यहाँ पर लेके चल रहे थोड़ा सा नीचे नहीं छिड़ाना जा रहा नहीं, इधर नहीं आ रहा, शायद वही छिड़ा। और ऊपर कीजिए थोड़ा, थोड़ा सा ऊपर चलिए।
साला सेंटर नजर नहीं आ रहा भाई। ऐसे यही तो इतना लंबा बोर्ड लगा हुआ भाई। बहुत लंबा तो बोर्ड नहीं लगना चाहिए। लग रखा है नहीं आखिर। ना सेंटर जो है ना हाँ कोई हाँ, भी हाँ। लंबा लगेगा भाई। पकड़ा ना दिख तो रहा छेदा, लेकिन ये छोटा है। नट ना हाँ नट छोटा है। यही का तो फिर लग क्यों नहीं रहा है? थोड़ा सा जरूर कोई गड़बड़ी है यहाँ पे ही तो लंबा लगेगा। तो ठीक है। लंबा लगेगा। बहुत लंबा है तो वाला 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 उधर चल गया। फुल थ्रेड था हो तो। ना उसका नीचे भी एक तो था। देखते हैं इसी को क्या करेगा। ये वाला लग जाएगा, वो हाथ ये हाथ वाला ये लंबा है। देखते हैं। पहले ऐसे ही देख लीजिए यहाँ लगा के। यहाँ तो लग ही रहा था देखे तो। नहीं नहीं थ्रेड थ्रेड देके चढ़ रहा है नहीं। थ्रेड मोटा पतला है। ना इसी का है वो। इसका नहीं है, नहीं जाएगा। उसका पतला है। नहीं यही ट्रेड है ना। हाँ इसका नहीं ये लग रहा है, ये वाला मोटा है थोड़ा सा। हाँ मोटा है। ये भी 10 है, वो भी 10 है समझे। हाँ लेकिन वो दूसरा गुना है। हाँ देखते थोड़ा इसको। ठीक जा रहा था। जा रहा कहाँ नहीं अंदर में। हाँ सेंटर कहाँ नहीं हो रहा। सेंटर मिलाइए साला, ठीक से। साला। वो नहीं जाएगा, है ना? नहीं जाएगा इसलिए उसका मोटा है। 10 नंबर है लेकिन मोटा है थोड़ा सा। साला इतना जगह है इसको मिल रहा फिर भी नहीं जा रहा है। हाँ, लफड़ा है समझ नहीं आता। और पावर है नहीं। अकेला काम है नहीं है कि नहीं। हाँ अकेला का काम नहीं है। ये चला ये ऊपर के नहीं आया। अकेला काम नहीं ना साला ये। नहीं आया। हाँ हाँ, इधर का क्या थोड़ा सा इस तरफ आएगा। हाँ आया। तो लंबा लगेगा समझे। नहीं आ जाएगा वो, हाँ? आ जाएगा। थोड़ा सा इधर ठेलिए पीछे। एक नदी जगह है ना। हाँ ऐ तो ऐ देखिए
जगह मिला वो लग जाएगा, लगाइए, लग जाएगा। उससे लगाइए, हाथ से नहीं। हाँ, चलिए थोड़ी यहाँ पकड़ के दोनों हाथ से लगाइए ना। पकड़ा हाँ पकड़ जाए भाई। है ना, पकड़ लिया। सबसे बड़ी बात है कि पीछे नहीं ठेलाया था ना, हाँ हाँ इसीलिए। इसको थोड़ा सा और टाइट करिए। नहीं अभी बैठा नहीं सकते तब ना, बैठाने पड़ेगा हमको। क्या खबर? क्या खबर अपना बताइए। मेरा तो पत्ते नहीं दे रहे हो। कहाँ ना पता पत्ता है तो ये खैनी उनी है। मैं भैया से मांगे हैं, भैया ले क्या कहाँ से। मेरा खैनी तो गाड़ी में फंस गया। अरे वही हो गए कर रहा आजकल भाई। हम कपड़ा खोले ना तो गैरेज वाला उसी में, ये दुकान वाला उसी में रह गया। हाँ, उठा के घुसाया होगा, इसमें घुसेगा ना, इस छेदा में ना। ठीक है, ये भी हो जाएगा। वो खाई लग गया ना, बस हम सब सेट करेंगे। कहाँ का आ जाए, क्या खबर है? क्या बताइए। मेरा तो खबर बिल्कुल चल रहा है। छोटा बड़ा का आशीर्वाद से चल रहा है हम लोग को द्वारा। चलना चाहिए बाबा। आया मालिक। पता ना, हम खेल रहे तेरा। बहुत दिन का बाद याद बना है। हाँ याद है ना। याद पड़ा है। अरे यार तुम आके मेरा गाड़ी पकड़ो यार। हाँ हाँ ना तो ठीक। बहुत दिन हो गया तुमको, अपना दिन तुमको छोड़ दिया। जा भाई ले कर। इसको है ना, यहाँ से आ जाए, छलना इसको दवा पेड़ पकड़ का। हाँ, सही रखना। ठेलिए ठेलिए। पहले सेंटर ठीक में बैठाइए पहले। इसको पकड़ के ठेलना पड़ेगा। इसको पकड़ के नंबर प्लेट। एक मिनट देखिए आया नट की जगह आया। कहाँ आया, कहाँ आ रहा? टॉर्च इधर देखे, इधर देखे टॉर्च। आए नहीं आया। बोलता नहीं चलेगा ढंग नहीं आया, बोला अंगनूही टेढ़ा। वही हाल है। गेप जो हो जा रहा हैं? गेप जो हो जा रहा ना, गेप जो हो जा रहा ना, गेप सट जाए, इसमें सट जाता है पूरा माल। कहाँ इसको जो- प्रॉब्लम हो रहा है? इसको जो है ना, इसमें निकाला रुक जा। ठेलने से टूट जाएगा, ज़्यादा ठेला ठेली फाइबर है। वो रबड़ में घुस के ही होता है, तभी होता है। दिखा दिया इसी ने हम लोग। हाँ भैया अब आ जाए वहाँ से चल भैया। हाँ बैठेगा। स्क्रू तो कहाँ गिर गया? हाथ सटा है। मेरे हाथ में लेना, ऐसे चिपक के रहेगा। इस तरफ आते हैं। हमको उधर जाने दे, दिखलाते हैं। हाँ ठीक है, ऐसे चिपक के कहाँ गाड़ी से आते हैं। बस यहाँ पे से कहाँ आया? और आगे आएगा खेल। हाँ खेल। और हाँ, इतना फर्क रहता है ये ये तो बोल रहे हैं फर्क बहुत ज़्यादा। हाँ, ये तो सट जाता ना ना, सट तो जाता है। सटा हुआ रहता। ये बहुत ज़्यादा गैपिंग हो गई। ये ठीक है। नहीं नहीं, वो भी सटेगा। माल तो और ऊपर उठेगा। ये हाँ। सटेगा किंतु ई वाला ज़्यादा गैपिंग मार दिया। ये ज़्यादा मार दिया। वो तो भी समझ नहीं आ रहा, लेकिन ये नहीं तो यहाँ से तेरा नीचे ऊपर चढ़ता है ये वाला। यहाँ का नट खोल दे, वो वाला नट। यहाँ पास कोई नट है? अच्छा छोड़िए, अब कल करेंगे सुबह में बात। ये अंदर है कि नहीं?
अंधेरा में कुछ नहीं हो जाता है, अब कुछ करने का नहीं। आज सब बोला जाए। बुलाया मालिक दिया नमाज पढ़। कौन कौन? सदर साहब। टुनटुन भाई। हाँ बैठा नहीं है प्लेट, इसीलिए ऐसा हो गया। ये बहुत कुछ है इसमें कि यहाँ पे ये रहता है, कवर्ट हो वो नहीं है, माल्ट हो, देखने में खराब लग रहा है, इधर माल्ट हो और इधर आएगा। अब कल इसको है ना इतना से हम करेंगे। अब कुछ करने से कोई फायदा नहीं है, कर रहे हैं अंधेरा में नहीं कर पाएंगे, अंधेरा में कुछ नहीं कर सकेंगे भाई। बोलेगा तो बेटा काम तो कर देंगे। समझ में आ रहा है कहाँ से है ना? अब समझे होता था। वो गाड़ी आया काम के लिए कहाँ? क्या बंद कर रहा है? उसको छोड़ दे। ड्राइव कर रहा है। आवाज दे रहे हैं मान के कट मारो तो दिन रोड पे लगा। ढीला हो गया ढीला है। आज किए थे हाँ ये भी हो रहा। चैन ढीला है क्या? हाँ चैन ढीला होने से मारेगा। नहीं ब्रेक मारना है ना तब लग रहा है में शॉट रहा है। हाँ वही चेन ढीला हो जाने से होता है। मारेगा कैसे ये देखिए तो टाइट है। ये देखो ढीला, देखो ढीला। लगा है ना उसको बस 3-4 रोज चलाया वो साइकिल से आ रहा है। लग रहा है वही चैन पर ढीला। हाँ हाँ आओ। चैन ढीला होने से मारेगा करना नहीं। देखो चला गया। ब्रेक मारना तो कट कर हाँ चैन में से ढीला कहाँ भाग